Welcome to online classes, pharmacy lecture notes. Today we are going to discuss pharmacology, D-Pharm second year, absorption of drugs, in Odia language also. So first syllabus, various process of absorption of drug. What are the different question comes from this chapter? Define absorption of drug, that means definition. And give a note on factor affecting absorption of drug. In 2008, 15 mark long question. In 2010, again define absorption of drug and give a note on different process of absorption of drug. That means in 2008, question comes from the factors affecting absorption of drug. In 2010, process of absorption of drug. And the both the question factor affecting and process are comes in 2019. 10 mark question, another purgative are added in this question number 3. So what are the different process of absorption of drug and factor affecting absorption of process? Tal kon dekhilu ame 3 ta question. First definition janiba darkar, absorption of process janiba darkar, au factor ko ko factor absorption ko affect korchi एत्तिकी जानिबा दरकार फ्रॉम द वेरियस प्रोसेस ऑफ एब्जॉर्प्शन ऑफ ड्रग चैप्टर रो तो एक क्वेश्चन ही आसे सो लेट अस डिस्कस अबाउट द इंट्रोडक्शन पार्ट और डेफिनेशन ऑफ एब्जॉर्प्शन ऑफ ड्रग सो द फर्स्ट स्टेप इन फार्माकोकाइनेटिक इज द एडमिनिस्ट्रेशन एडीएमई फार्माकोकाइनेटिक सो द फर्स्ट part in ADME is administration and absorption of drug. So the chemical structure and the nature of drug may determine which route is preferable or which route of administration can be used for a drug. Kon bujhilu na pharmacokinetic re by drug absorption re by absorption of drug re route of administration ta determined karibo on the basis of structure or nature of drug kon on the basis of nature na we will go through discuss in next slide what are the different drug used in different routes let's see See, suppose sublingual drug or transdermal or rectal when patient is vomiting, rectal route used. Very slow absorption required, then transdermal drug is used. Drugs avoid fast pass metabolism, sublingual route is used. So, the route of administration used for a drug is determined by the structure and nature of the drug. So drug absorption depends on the route of administration. Ko route re dele ko bhali absorption hobo. Temti dekhilu again sublingual re dele see immediately reaches to the within few minutes reaches to the systemic circulation. Transdermal route re jodi daba very slow absorption. So intramuscular से बोले few minute to few hour भीतर absorption, subcutaneous slow absorption, route of administration also determine the rate of absorption. So however, if the drug is administered into a vein, absorption will be from the circulation. So what is the definition? Definition kon dekhiba? It is the process of drug transport from the site of administration to the systemic circulation by crossing biological membrane. It is the process, it out a paddhati. Process ta ko drug transport. What is drug transport? See the last line, in order to reach its receptor. Jo bhali bhabre drug ta सपोज ओराल रूट रे हमें खाइलु से स्टमक रू इंटेस्टाइन रू केमती
एब्जर्व है कि टारगेट ऑर्गन और रिसेप्टर पाक को पहुंची जाउछि सेटा होछि ड्रग ट्रांसपोर्ट एंड प्रोसीजर फॉर बायोलॉजिकल फंक्शन तार जो और थेरापेटिक यूजेस जो देखेबो जो प्रोसीजर रे ड्रग तार जो पर्पज पई खाइथिबा से पर्पज फुलफिल होबो बा तार थेरापेटिक यूजेस से देखेबो ड्रग ता बा बायोलॉजिकल फंक्शन प्रोड्यूस करियो So, it is a process of drug transport from the site of administration to the systemic circulation. Site of administration रू systemic circulation को जो जीवा पद्धति टाकू transport हवा पद्धति टाकू absorption of drug कुहा जाए. By absorption is the process by which drug enter into the systemic circulation. जो पद्धति रे drug टा सिस्टमिक सर्कुलेशन को पहुंची जाउछि फ्रॉम द साइट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन साइट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन रु जेउ पद्धति रे ड्रग ताको सिस्टमिक सर्कुलेशन को पहुंची थाए ताकु एब्जॉर्प्शन कुआ जाय ड्रग एब्जॉर्प्शन कुआ जाय तले सिस्टमिक सर्कुलेशन जो हमें पढ़ी छे ब्लड सर्कुलेशन जो हार्ट रु बाहर की टोटल बॉडी को ब्लड ताको फ्लो होउछि फाइव टाइप रो सर्कुलेशन पल्मोनरी सर्कुलेशन सिस्टमिक सर्कुलेशन कोरोनरी सर्कुलेशन से जो सिस्टमिक सर्कुलेशन को पहुंच जाउछु कोठु ना साइट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन जोठी हमें खाउ छे आइदर इट इज ओरल रूट आइदर सबक्यूटेनियस रे दिया होची बा इंट्राथर्मल दिया होची बा रेक्टल रूट रे दिया होची बा सबलिंगुअल रे दिया होची जो रूट रे बा आईएम रूट रे दिया होची जो रूट रे दिया होना काहे की यदि ड्रग टा से साइट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन रु सिस्टमिक सर्कुलेशन को जो जाउची थ्रो बायोलॉजिकल बैरियर बा बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन देखी बा क्रॉसिंग द बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन देखी सिस्टमिक सर्कुलेशन को पहुंचुची से पद्धति टा को हमें कहिबा ड्रग एब्जॉर्प्शन सो इन केस ऑफ इंट्रावेनस और इंट्राएट्रियल एडमिनिस्ट्रेशन द ड्रग बाईपास द एब्जॉर्प्शन प्रोसेस सो इन केस ऑफ आईवी It is directly entered into the systemic circulation. But IM is absorbed in the muscle. Then it is reaches to the systemic circulation. So this is all about your introduction part or definition of drug absorption. Absorption occurs for the following drug administration site. That is oral, sublingual, transdermal, rectal, intramuscular, subcutaneous, miscellaneous. These are the different site of action. माने हमें oral रे भी दे परिवा, sublingual रे भी दे परिवा, transdermal रे भी दे परिवा, rectal रे भी, intramuscular, subcutaneous और miscellaneous. Inhalation, intra, nasal, eye रे, nose रे, eardrop रे, हमें देले से कौन होची ना drug तक systemic circulation को पहुंची थाए. So these are the following drug administration site. So if oral from the stomach and intestine to the portal circulation, then systemic circulation. If prelectal from the rectum, then it reaches to the systemic circulation. In intramuscular from muscle to the systemic circulation. But in case of intravenous, there is no absorption is needed. It is directly reaches to the systemic circulation. So for absorption, drug needed or needs crossing the cell membrane. Drugs tako cell membrane re crossing hela pore hi se systemic circulation ko pahunchi thai. So cell membrane is involved. So cell membrane is made up of from the very beginning anatomy chapter, first chapter of anatomy, the cell reach covered or the component of cell is cell membrane, cytoplasm, nucleus. Remember, so cell membrane is made up of phospholipid. Phospholipid, that means lipid bilayer or interspread protein. So lipid bilayer is mostly tight junction. Did you say? Tight junction only lipid soluble substance can passes through it or diffuse through it. ता मैंने कौन जेहेतु आम बॉडी रो
जो मसल रो लेयर गुड़ाक सपोज इंट्रामास्कुलर रे दूचे सब सी मस्कुल मसल लेयर पास करके सिस्टमिक सर्कुलेशन को जीव सो से जो मसल रो बा टिश्यू रो बा सेल मेम्ब्रेन इज मेड अप ऑफ लिपिड बायलेयर सो एज इट इज मेड अप ऑफ लिपिड सो लिपिड सॉल्युबल ड्रग्स आर इजीली पासेस थ्रू इट सो वाटर सॉल्युबल सब्सटेंस कैन नॉट क्रॉस दिस टाइट लिपिड लेयर वाटर सॉल्युबल सब्सटेंस गुड़ाक पास कर पारिबना इट इज लिपिड सॉल्युबल ड्रग आर इजीली डिफ्यूज और एब्जॉर्ब थ्रू इट काहेकि वाटर सॉल्युबल पास हेला ना ना इट इज ए टाइट जंक्शन काहेकि लिपिड सॉल्युबल गुड़ा पास होगा ना द सेल मेम्ब्रेन इज मेड अप ऑफ फॉस्फोलिपिड इट कैन इजिली डिफ्यूज थ्रू इट सो नाउ द मेकानिजम ऑफ ड्रग एक्शन प्रोसेस ऑफ एब्जॉर्प्शन जो दुटा क्वेश्चन आम परीक्षा आसूँ गोटे प्रोसेस ऑफ एब्जॉर्प्शन आ गए फैक्टर एफेक्टिंग एब्जॉर्प्शन तो व्हाट आर द डिफरेंट प्रोसेस इनवॉल्व वन इज पैसिव ट्रांसपोर्ट एनदर वन स्पेशलाइज्ड ट्रांसपोर्ट कौन पे ट्रांसपोर्ट ना आमको मेन एम आम सिस्टमिक सर्कुलेशन ड्रग्टा को पहुँचे देवार अच्छे आइदर ओराल रूट रेक्टल रूट आईएम रूट बा सबक्यूटेनियस इंट्राडर्मल यही रूट्रु नहीं कौ प्रोसेस रे आमे सिस्टमिक सर्कुलेशन को ड्रग्टा को पहुँचवा ना कौ सिस्टम बा कौ प्रोसेस पैसिव ट्रांसपोर्ट प्रोसेस और स्पेशलाइज ट्रांसपोर्ट सो पैसिव ट्रांसपोर्ट अंडर सिंपल डिफ्यूजन स्पेशलाइज ट्रांसपोर्ट एक्टिव ट्रांसपोर्ट फैसिलिटेड डिफ्यूजन बाय एंडोसाइटोसिस बाय एक्सोसाइटोसिस दीज आर द मेथड बाय यूजिंग दिस ट्रांसपोर्ट मेथड ड्रग रीचेस फ्रॉम द साइट ऑफ एक्शन टू द सिस्टमिक सर्कुलेशन सो ऑलमोस्ट ऑल ड्रग आर एब्जॉर्ब्ड बाय सिंपल डिफ्यूजन विथ एक्सेप्शन ऑफ फ्यू मोस्ट ऑफ द ड्रग आर एब्जॉर्ब्ड थ्रू सिंपल डिफ्यूजन प्रोसेस 99% ड्रग जहाँ भी इंजेक्शन हो बा टैबलेट हो बा सपोजिटरी हो जो रेक्टल रूट हो बा आईएम हो बा ओरल रूट हो जो ड्रग रे भी जो रूट रे भी हमें ड्रग यूज करते मेनली मोस्ट ऑफ द ड्रग आर डिफ्यूज थ्रू सिंपल डिफ्यूजन प्रोसेस तले वर्तमान सुधा कौन पढ़िले क्विक रिकैप इंट्रोडक्शन पढ़िले बा डेफिनेशन ड्रग टा ट्रांसपोर्ट हो ड्रग ट्रांसपोर्ट पद्धतिटा को फ्रॉम द साइट ऑफ एक्शन टू सिस्टमिक सर्कुलेशन को जीवा पद्धतिटा को एब्जॉर्प्शन ऑफ ड्रग बा एब्जॉर्प्शन बोली कुहा हेउछ तार डिफरेंट साइट अच्छी साइट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है ओराल सबलिंगुअल ट्रांसडर्मल इंट्रामास्कुलर सबक्यूटानियस मिसलानस ओराल रु स्टमक इंटेस्टाइन पोर्टल सर्कुलेशन देकी सिस्टमिक सर्कुलेशन को जाउछ रेक्टल रूट दे कि सिस्टमिक सर्कुलेशन को जाउछ मसल थ्रू सिस्टमिक सर्कुलेशन को जाउछ बट आईएम और इंट्रा आर्टेरियल क्षेत्र रे डायरेक्टली रिचेस टू द सिस्टमिक सर्कुलेशन सो ए जो रूट रे हमें दोचे डिफरेंट ओरल प्रीरेक्टल बाय इंट्रामस्कुलर दे आर नीड्स क्रॉसिंग द सेल मेम्ब्रेन सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करके जाकि सिस्टमिक सर्कुलेशन रे पहुंचिबो तेणु सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करिबो केमती ना सेल मेम्ब्रेन इज मेड अप ऑफ फॉस्फोलिपिड लिपिड ड्रग गुड़ाक इजिली पासेस थ्रू इट और डिफ्यूज थ्रू इट बट वाटर सॉल्युबल पास हाँपाई टी डिफिकल्ट बिकॉज इट इज ए टाइट जंक्शन तापर आम देखिले जे प्रोसेस को को पद्धति अच्छे ना गोटे पैसिव ट्रांसपोर्ट आ गए स्पेशलाइज ट्रांसपोर्ट पेसिव ट्रांसपोर्ट बा सिंपल डिफ्यूजन प्रोसेस रे 99% ड्रग मोस्ट ऑफ द ड्रग ऑलमोस्ट ऑल ड्रग आर पासेस थ्रू दिस पेसिव ट्रांसपोर्ट और सिंपल डिफ्यूजन अब स्पेशलाइज ट्रांसपोर्ट रे एक्टिव ट्रांसपोर्ट फैसिलिटेड डिफ्यूजन एंडोसाइटोसिस एक्सोसाइटोसिस देखिबा को को ड्रग स्पेशलाइज ट्रांसपोर्ट रे एब्जॉर्ब होत नाउ पैसिव डिफ्यूजन और सिंपल डिफ्यूजन पैसिव डिफ्यूजन इनवॉल्व द क्रॉसिंग इज ए फार्मास्यूटिकल सब्सटेंस अक्रॉस ए सेल मेम्ब्रेन फ्रॉम द एरिया ऑफ हाई कंसंट्रेशन सच एज गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट और एरिया ऑफ लो ड्रग कंसंट्रेशन सच एज इन द ब्लड सो यहाँ कौटी इनवॉल्व होइदर
गेस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट रे दैट मींस स्टमक इंटेस्टाइन लार्ज इंटेस्टाइन रे एब्जॉर्प्शन होची नले ब्लड रे ब्लड रो से सिस्टमिक सर्कुलेशन को ड्रग टाक जाउची एब्जॉर्प्शन होउची सो दिस इज अ प्रोसेस दिस इज अ पैसिव प्रोसेस डज नॉट रिक्वायर एनी एनर्जी द रेट ऑफ डिफ्यूजन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द कंसंट्रेशन ग्रेडिएंट ता माने जदि अधिक कंसंट्रेशन अच्छी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल तले भल भाव एब्जॉर्प्शन हम जो लो कंसंट्रेशन अच्छी कम एब्जॉर्प्शन हम सो अदर फैक्टर आर ऑल्सो इनवॉल्व इन दिस पैसिव डिफ्यूजन जमी आम पैसिव डिफ्यूजन रेस्पिरेटरी सिस्टम रो एनाटॉमी रे पढ़ी हायर कंसंट्रेशन लेवल टू द लोअर कंसंट्रेशन लेवल को ऑक्सीजन आउ कार्बन डाइऑक्साइड ट्रांसफर हुए जमी ब्लड वेसल रु बा अल्वियोली रु ब्लड वेसल को जाउची ब्लड वेसल रु अल्वियोली को डिफ्यूजन प्रोसेस रे ऑक्सीजन टा अल्वियोली रु ब्लड वेसल को कार्बन डाइऑक्साइड टा ब्लड वेसल रु अल्वियोली को आसी थाए को प्रोसेस रे डिफ्यूजन सेटा कहला पैसिव डिफ्यूजन बा डिफ्यूजन प्रोसेस रे सिमिलरली ड्रग रो मध्य मोमेंट टाको बा ड्रग कंसंट्रेशन रो मोमेंट टाको इन दिस प्रोसेस हायर कंसंट्रेशन लेवल टू लोअर कंसंट्रेशन लेवल को जाई थे तेनो देयर इज नो एनर्जी रिक्वायर्ड अदर फैक्टर्स आर ऑल्सो इनवॉल्व लाइक लिपिड सॉल्युबिलिटी यदि ड्रग टा लिपिड सॉल्युबिलिटी हेतिवो इजीली क्रॉसेस द सेल मेम्ब्रेन मॉलिक्युलर साइज जदि छोटो हेतिवो इजीली पासेस द सेल मेम्ब्रेन डिग्री ऑफ आयनाइजेशन और द एब्जॉर्प्शन सरफेस एरिया अवेलेबल थिवो तले इजीली क्रॉसेस द सेल मेम्ब्रेन और मेन एम इज टू पास द सेल मेम्ब्रेन इज टू क्रॉस द सेल मेम्ब्रेन क्रॉस है कि जमती सिस्टमिक सर्कुलेशन को पहुंची जीवो जोटी हमें दे साइट ऑफ एक्शन रो सिस्टमिक सर्कुलेशन को जीवार अच्छे प्रोसेस टाको को प्रोसेस रे जीवो ना पैसिव डिफ्यूजन प्रोसेस कौन हायर कंसंट्रेशन लेवल टू लोअर कंसंट्रेशन लेवल सो इन जनरल लिपिड सॉल्युबल ड्रग एंड ड्रग कंपोज ऑफ स्मॉलर मॉलिक्यूल क्रॉसेस द सेल मेम्ब्रेन इजीली लिपिड सॉल्युबल ड्रग गुड़ाक इजिली क्रॉसेस हो जाए कहीं ना सेल मेम्ब्रेन प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज मेडअप ऑफ फॉस्फोलिपिड सो दिस द पैसिव डिफ्यूजन प्रोसेस यही प्रोसेस रे मोस्ट ऑफ द ड्रग हायर कंसंट्रेशन लेवल टू लोअर कंसंट्रेशन लेवल को एक्स्ट्रा सेलुलर लु इंट्रा सेलुलर को जाए पासेस सो नाउ कम्स टू द एक्टिव ट्रांसपोर्ट सी एक्टिव ट्रांसपोर्ट रिक्वायर एनर्जी बट इन पैसिव डिफ्यूजन देयर इज नो एनर्जी रिक्वायर्ड बट इन दिस प्रोसेस एक्टिव ट्रांसपोर्ट रिक्वायर एनर्जी दरकार करते हैं टू फैसिलिटेट द ट्रांसपोर्ट ऑफ ड्रग मॉलिक्यूल अगेंस्ट ए कंसंट्रेशन ग्रेडिएंट व्हिच इज यूजुअली रिक्वायर एट स्पेसिफिक साइट इन द स्मॉल इंटेस्टाइन मेनली एक्टिव ट्रांसपोर्ट प्रोसेस आर टेक्स प्लेस इन स्मॉल इंटेस्टाइन यूजुअली और मेनली सो द मेजोरिटी ऑफ ड्रग आर एब्जॉर्ब बाय एक्टिव ट्रांसपोर्ट सेयर आर सिमिलर स्ट्रक्चर ऑफ एंडोजिनस सब्सटेंस लाइक आयोन विटामिन सुगर एमिनो एसिड These are not passes through the passive diffusion. These are passes through the active transport process. Sodium ion, potassium ion, so vitamins, water soluble. These are water soluble substance, sugar, amino acid. These are that means mainly water soluble substance are passes through active transport method. And here energy is required. Now comes to the facilitated passive diffusion. This refers to the passage of certain drug across the cell membrane according to the concentration gradient like active passive diffusion or facilitated passive diffusion which attract the drug molecule and diffuse across the cell membrane. It kon hue attract kariniye drug molecule ta ko tani nabo. This also does not require any energy. Particular molecule can bind to the special protein channel in the plasma membrane. Plasma membrane कौन हुए किसी particle आसिला माने ताकु टाणी नबो. Particular molecule can bind to the special protein channel ले bind हे वन्तु. So the protein channel helps to facilitate the diffusion process and does not require any energy. So protein channel ताको कौन करे से जो molecule ताको जो भी active molecule आसिबो ताकु pass करिवा पाई सहाज्य करे. So the molecule is released from far side
of the membrane. Protein channel transport only certain molecule across the membrane, but will take them either direction. कौन कहला ना सपोज किसी स्पेसिफिक प्रोटीन मॉलिक्यूल आम ड्रग आकार यूज करूँ से ड्रगटा केमिटी रिच सिस्टमिक सर्कुलेशन को पहुँची जीवो ना थ्रो फैसिलिटेड पैसिव डिफ्यूजन प्रोसेस केमिटी सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करिवो ना जो इट इज मेड अप ऑफ प्रोटीन से प्रोटीन चैनल देके पास हो कहीं से पार्टी पार्टिकल्स गुड़ाक मॉलिक्यूल्स गुड़ाक प्रोटीन बाइंड करने भल पाए स्पेशल चैनल सो द प्रोटीन चैनल हेल्प्स टू फैसिलिटेट द डिफ्यूजन प्रोसेस एंड डज नॉट रिक्वायर एनी एनर्जी सो दिस रेफर्स ऑफ द टू द पैसेज ऑफ सर्टेन ड्रग अक्रॉस द सेल मेम्ब्रेन अकॉर्डिंग टू द कंसंट्रेशन ग्रेडिएंट बट द एसोसिएशन विद द स्पेसिफिक सब्सटेंस मॉलिक्यूल व्हिच अट्रैक्ट द ड्रग मॉलिक्यूल केतेले अट्रैक्ट करिवो ताको भल लागिवो प्रोटीन चैनल को से ड्रग टाको ड्रग मॉलिक्यूल अट्रैक्ट द ड्रग मॉलिक्यूल एंड डिफ्यूज अक्रॉस द मेम्ब्रेन दिस इज द फैसिलिटेट पैसिव डिफ्यूजन प्रोसेस तापर कोन एंडोसाइटोसिस आइदर फेगोसाइटोसिस नले पिनोसाइटोसिस जो एनगल्फ मेथड ता गेड़ी दबो देखो कि सॉलिड पार्टिकल गुड़ा को एनगल्फ करके सेल मेम्ब्रेन रु पास कर पिनोसाइटोसिस इनवॉल्व एब्जॉर्प्शन ऑफ फ्लूइड और पार्टिकल बाय देयर एनकैप्सुलेशन बाय ए सेल प्लाज्मा मेम्ब्रेन टा देखो एनगल्फ कर दबो पार्टिकल टा को लेकिन भीतर को लेकिन छाड़ दबो सो द मेम्ब्रेन ऑफ द सेल क्लोजर अराउंड द फार्माकोलॉजिकल सब्सटेंस एंड फ्यूज टू द कंप्लीट वेसिकल which later detaches and move into inside the cell. This process also requires energy. Exocytosis, neurotransmitter udako. Exocytosis process by which substance removed from the cell by formation of extracellular vesicle by which invagination of plasma membrane itself. Finally, the vesicle discharge with the content into extracellular space. सेल रिलीज सब्सटेंस व्हेन एन एक्सोसाइटोसिस बेसिकल मेम्ब्रेन फ्यूज विद द प्लाज्मा मेम्ब्रेन एक्सोसाइटोसिस प्रोसेस एंडोसाइटोसिस प्रोसेस और फैसिलिटेटेड पैसिव डिफ्यूजन और एक्टिव ट्रांसपोर्ट दीज आर द प्रोसेस ऑफ ड्रग ट्रांसपोर्ट एंड मेनली मेन प्रोसेस इज पैसिव डिफ्यूजन और सिंपल डिफ्यूजन दैट मीन्स higher concentration level to lower concentration level drug are passes through the cell membrane and reaches to the systemic circulation from site of action to the systemic circulation so this is the process of absorption kon kon process na passive transport active transport facilitated diffusion endocytosis exocytosis दिज आर द डिफरेन्ट प्रोसेस यही पद्धति रे ड्रग टाक साइट ऑफ एब्जॉर्प्शन रु सिस्टमिक सर्कुलेशन को पहुंची थाए नाउ कम्स टू द व्हाट आर डिफरेन्ट फैक्टर्स इनवॉल्व्ड इन इट व्हाट आर द डिफरेन्ट फैक्टर्स व्हिच अफेक्ट द रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन और ड्रग एब्जॉर्प्शन प्रोसेस अफेक्टिंग सो व्हाट आर द फैक्टर्स लेट्स सी फिजिको केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द ड्रग नेचर ऑफ द डोसेज फॉर्म फिजियोलॉजिकल फैक्टर फार्माको जेनेटिक फैक्टर डिजीज स्टेट दीज आर द डिफरेंट फैक्टर्स व्हिच इन्वॉल्व द ड्रग एब्जॉर्प्शन प्रोसेस सो लेट्स सी वन बाय वन व्हाट इज फिजिको केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द ड्रग दैट मीन्स फिजिकल स्टेट आइदर लिक्विड आर एब्जॉर्ब बेटर देन सॉलिड हम गोटे टैबलेट खाइबा आ गोटे सिरप खाइबा कोटा आगो एब्जर्व हम लिक्विड सो इट डिपेंड्स ऑन द मान सिरपटा दैट मीन्स इट डिपेंड्स ऑन द फिजिकल स्टेट्स सो लिक्विड आर एब्जर्व बेटर देन द सॉलिड सो फिजिकल स्टेट्स अफेक्ट द एब्जॉर्प्शन रेट और एब्जॉर्प्शन प्रोसेस सिमिलरली लिपिड एंड वाटर सॉल्युबिलिटी एबे डिस्कस करलु जे लिपिड सॉल्युबल ड्रग्स आर इजीली डिफ्यूज काहेकि ना सेल मेम्ब्रेन इज मेड अप ऑफ फॉस्फोलिपिड सो ड्रग्स आर एक्वस सॉल्यूशन मिक्स मोर रेडिली देन द
oily solution. However, the cell surface lipid-soluble drugs penetrate into the cell more rapidly than the water-soluble drug. Similarly, ionization. Most of the drug are organic compound. Unlike inorganic compound, the organic drug are not completely ionized in the fluid. Similarly, acidic drug rapidly absorbed from the stomach. Basic drug not absorbed until they reach to alkaline environment. That means small intestine. So when administered orally, pethidine or ephedrine, when it reaches to the small intestine, then only it is absorbed, because these drugs are absorbed in alkaline medium. So basic drug or acidic drug or ionization or lipid solubility or physical state, these are the different physicochemical parameter which involved in the absorption process. Now comes to the dosage form, either particle size. Small particle size are easily absorbed. So drug given dispersed or emulsified state are absorbed better, like vitamin D, vitamin A. So particle size also depends on absorption, disintegration time, dissolution rate, the rate of breakup of tablet or capsule. जो रेट रे ब्रेकअप हम एब्जॉर्प्शन टा से रेट रे डिपेंड कर बट द रेट एट व्हिच ड्रग इन गोज इन टू द सॉल्यूशन ड्रग टा जो रेट रे सॉल्यूशन हो जीवो सेतिक शीघ्र सेटा एब्जॉर्प्शन हम सो इट ऑल्सो अफेक्ट डायरेक्टली सो डिसइंटीग्रेशन टाइम डिसॉल्यूशन रेट पार्टिकल साइज दीज आर ऑल्सो इनवॉल्व लाइक फॉर्मुलेशन को फॉर्म रे अनलाइक सब्सटेंस लाइक लैक्टोज सुक्रोज स्टार्च कैल्शियम फॉस्फेट आर यूज द इनर डाइल्यूएंट इन फॉर्मुलेटिंग पाउडर और टेबलेट सो फॉर्मुलेशन ऑल्सो इन्वॉल्व्ड इन द और एफेक्ट इन द एब्जॉर्प्शन प्रोसेस नाउ कम्स टू द फिजियोलॉजिकल फैक्टर गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रांजिट टाइम रैपिड एब्जॉर्प्शन अकर्स व्हेन द ड्रग इज गिवेन ऑन एम्प्टी स्टमक यदि खाली पेटे थी देख कि ड्रग अच्छी आम कही था खाली पेटे दि कि ड्रग अच्छी खावापर सो व्हाट इज द रीजन रैपिड एब्जॉर्प्शन व्हेन गिवेन इनटू द एम्प्टी स्टमक सो हाउ एवर सर्टेन इरिटेंट ड्रग लाइक सेलिसिलेट एंड आयरन प्रिपेरेशन आर डेलीवरेटली एडमिनिस्टर आफ्टर फूड किसी ड्रग अच्छी इरीटेट कर जि आई ट्राक को तेणु दिज आर टेकन आफ्टर फूड और एडमिनिस्टर आफ्टर फूड बट समटाइम्स द प्रेजेन्स अफ फूड इन द गेस्ट जि आई ट्राक एट द एब्जॉर्प्शन अफ सर्टेन ड्रग सो फूड ऑल्सो हेल्प द एब्जॉर्प्शन अफ सर्टेन ड्रग सो जि आई ट्रांसमिट ट्रांजिट टाइम is also a physiological factor also involved in absorption before food or after food. Presence of other agent like vitamin C enhance the absorption of iron. So other drugs are also involved. So area of absorbing surface and local circulation, like drug can absorb better from the small intestine than from the stomach because larger surface area. So enterohepatic cycling, some drug move into the intestine and liver before they reach into the site of action. So they increase the bioavailability. So enterohepatic cycling is also more important in absorption in some drug cases. So metabolism of drug or fast pass effect, rapid degradation of the drug by liver during fast pass effect. In case of bioavailability, so there is a chances of degradation in case in fast pass metabolism. So it also affect the rate of absorption or absorption process. Thus, a drug through absorb well when given orally may not be effective because its extensive fast pass metabolism. Pharmacogenetic factor. Individual variants occur due to genetically mediated region. Like drug absorption and response. Disease state. Absorption and fast pass metabolism may affect the condition of malabsorption or thyrotoxicity or
क्लोराल हाइड्रिया और लिवर सिरोसिस को स्टेट रे अच्छी आइदर पर्सन इज सफरिंग डिफरेंट डिजीज द रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन ऑल्सो मे डिफर. सो दीज आर द डिफरेंट फैक्टर्स व्हिच इन्वॉल्व एब्जॉर्प्शन प्रोसेस लाइक डिजीज स्टेट फार्माकोजेनेटिक फैक्टर फिजियोलॉजिकल फैक्टर देन फिजिकोकेमिकल प्रॉपर्टीज और डोसेज फॉर. सो दिस इज ऑल अबाउट योर एब्जॉर्प्शन प्रोसेस एंड फैक्टर अफेक्टिंग एब्जॉर्प्शन. द नेक्स्ट वी आर प्लानिंग मेटाबोलिज्म और डिस्ट्रीब्यूशन मेटाबोलिज्म एंड एक्सक्रीशन ऑफ ड्रग्स. थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. स्टे होम स्टे सेफ. थैंक यू.